इसमें तो बहुत बेनिफिट है। अगर मतलब जैसे जैसे काम चल रहा है ना, इसमें बेनिफिट ठीक है। मतलब दूध जो है ना, ये गाय का दूध है, ये बच्चों के लिए मतलब बहुत मुफीद चीज़ है, ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। तो बच्चों के लिए फ़ायदा है ना, अगर हर कोई ऐसा काम करे तो बहुत अच्छा चीज़ है ये। गवर्नमेंट ने बहुत अच्छी स्कीम निकाली है। अगर इस स्कीम पर अगर गवर्नमेंट ताउन दे तो बहुत अच्छा काम है ये। गवर्नमेंट जो फ़ायदा देती है ना लोगों को, इस चीज़ का दरअसल में लोगों को ज़्यादातर पता ही नहीं है। अब गवर्नमेंट भी मतलब हेल्प तो बहुत करती है गवर्नमेंट, जैसे कि मतलब सब्सिडी पे ये माल दे रही है, तो इसमें ठीक है। अगर कुछ मतलब गवर्नमेंट इमदाद करे तो कुछ मतलब दूसरा आदमी, घर का भी आदमी मतलब काम चला सकता है, और 2-4 आदमी को और बाहर से भी रोज़गार मिल सकता है इसमें।